इंडियन मीडिया इज अ वर्स्ट मीडिया आई हैव एवर सीन। कॉमेडी को कॉमेडी की तरह लेते नहीं है, रियल केसेस को कॉमेडी बनाकर रख देते हैं। जब चाहे किसी को सर पर चढ़ा दिया, जब चाहे किसी को नीचे पटक दिया। इंडियाज गोट लेटेंट क्या है? तुम्हारे स्कूल का कोई लेक्चर है या कॉमेडी शो है? कॉमेडी शो है ना तुम्हारे स्कूल का। फिजिक्स केमिस्ट्री का कोई लेक्चर तो है नहीं जो बुक से ही पढ़ाया जाएगा। कॉमेडी है, किसी भी वे में हो सकती है, थोड़ा डार्क थोड़ा लाइट सब जैसा चलता है। लेकिन नहीं, इनको तो चाहिए टीआरपी, तो ये बढ़ा चढ़ाकर तो बताएंगे ही। एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, ये हमेशा एक ही दिखाएंगे। जो अच्छा है उसे कभी नहीं दिखाया जाएगा। अब आप इस बारे में क्या सोचते हैं? लेट मी नो इन द कमेंट। बाय।